आपने इंडियन ट्रेन के बोगी पर ऐसे कुछ नंबर देखे होंगे। इसका क्या मतलब होता है समझते हैं। इसके जो पहले दो डिजिट है उसका मतलब होता है ईयर कि ये कौन से ईयर में बनी है। जैसे अगर 98 लिखा है तो मतलब ये 1998 में बनी है। अगर 89 लिखा है तो ये 1989 में बनी है। बाकी के तीन डिजिट का क्या मतलब है। अगर 1 से 200 के बीच में है तो मतलब वो एसी कोच है। 200 से 400 के बीच में है तो मतलब वो स्लीपर कोच है। और 400 से 600 के बीच में है तो मतलब वो जनरल कोच है। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन के लिए हमें फॉलो करें। थैंक यू।